दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक प्यारी सी चिड़िया पर कविता। तो चलिए सुनते हैं इस बेहतरीन कविता को। ये चिड़िया कहाँ से आई है, छुप छुप के ये ताकती, मेरे छत पर बैठकर किलकारी वो मारती। मीठी प्यारी उसकी आवाज सबका मन मोह लेती है। बच्चे बूढ़े नौजवानों के चेहरे पर मुस्कान ला देती है। ये चिड़िया कहाँ से आई है, छुप के ये ताकती, मन्ने मन्ने उसके बच्चे ची ची कर चिल्लाते हैं। मेरे पास आने पर खुशी में झूम जाते हैं। इस पेड़ से उस पेड़ तक खुशी में झूम जाते हैं। ये चिड़िया कहाँ से आई है, छुप छुप के ये ताकती। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये प्यारी सी कविता पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस कविता को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।